कच्चे फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए एसिटिलीन गैस का, ऑप्शन बी ब्यूटेन गैस का, ऑप्शन सी ऑक्सीजन गैस का, ऑप्शन डी नाइट्रोजन गैस का। ऑप्शन ए राइट एसिटिलीन गैस का। इस प्रकार के जीके पढ़ने के लिए हमारे चैनल RRB STD को सब्सक्राइब जरूर करें। STD। महात्मा गांधी के गुरु कौन थे? ऑप्शन ए रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी गोखले, ऑप्शन सी बिस्मिल्लाह खान, ऑप्शन डी जयप्रकाश नारायण। राइट आंसर गोखले।